हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल मेटावर्स इन्फो। तो आप अगर चाहते हो अंडर 50,000 भी DDR5 वाला भी आपको सिस्टम चाहिए और लेटेस्ट जनरेशन के साथ, तो हम आपके लिए ये साथ में लेके आ गए। तो अगर कंपोनेंट्स की तरफ बढ़ते हैं तो 13400F वाला प्रोसेसर लिए हुए है, MSI H610 DDR5 वाला मदरबोर्ड है, फिर DDR5 वाला 16GB रैम स्टिक है 5200 मेगाहर्ट्ज की, 500GB क्रूशियल P3 NVMe वाली SSD है, 550 वॉट HMPS है, 4 फैन ARGB वाला कैबिनेट है, 1650 ग्राफिक कार्ड है। कुल मिला के आपको पूरी की पूरी कॉस्टिंग जाएगी ये 45,000 में, जिसमें आपको कीबोर्ड माउस भी इंक्लूडिंग है। डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है, COD ऑल ओवर इंडिया भी अवेलेबल है। जल्द से जल्द आप मैसेज या हमको DM कीजिए आपकी कॉन्फ़िगरेशन। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में नंबर दिया हुआ है, जरूर कॉन्टेक्ट कीजिए।